अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं हर्बलिस्ट शाहिद इमरान और हाज़िर हूं सर्दियों के मसाइल के लिए एक नए नुस्खे के साथ। आज का नुस्खा नज़ला, केरा, खांसी, सांस लेने में तंगी और मुख्तलिफ़ बलगमी अमराज के बारे में है। तो आज का नुस्खे में कुल 4 अज्जा हैं। कॉपी पेंसिल ले लीजिए और अज्जा नोट फरमा लीजिए। सबसे पहले आप लेंगे मगा, इसको फिलफिल दराज भी कहते हैं, 1 तोला। काकड़ा सिंगी 1 तोला, 7 मुलट्ठी 1 तोला और शहद 100 ग्राम। इन तीनों चीज़ों को शहद के अलावा अच्छी तरह बारीक कर लें और शहद में शामिल कर दें। ये माजून की तरह बन जाएगा। इसकी मिकदार खुराक है 1 ग्राम सुबह, 1 ग्राम शाम, खाने के 1 घंटा बाद। 1 ग्राम चाय वाले चम्मच का तीसरा हिस्सा, इतना तकरीबन 1 ग्राम बन जाएगा। इस नुस्खे के इस्तेमाल के दौरान खट्टी और ठंडी अशिया से परहेज़ करें, पानी ताज़ा पिएं, रोटी खुश्क खाएं और सालन शोरबे वाला इस्तेमाल करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अपने चैनल का भी। मिलते हैं किसी नई नुस्खे के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।